वेलकम टू माय चैनल। सूरज की पहली किरण जब खेतों पर पड़ी तो ओस की बूंदें मोतियों की तरह चमकने लगी। मुर्गे की बांग से गांव जाग उठा। गली में बच्चों की हंसी गूंजने लगी। कोई स्कूल की तैयारी में था तो कोई गायों को चारा डाल रहा था। बूढ़े दादाजी अपने हुक्के के साथ चौपाल पर बैठे थे और बगल में रामू चाय वाला गर्मा गर्म चाय बना रहा था। खेतों में हल की रेखाएं खींच चुकी थीं। बैल धीरे धीरे चलते जा रहे थे और किसान गुनगुना रहे थे, मेरे